ये ना मेरा बैक बालकनी है और यहाँ पे ना इस कबूतर ने 2 अंडे दिए थे। एक अंडा हैच हो गया है, उसमें बेबी निकल गई है। दूसरा अंडा भी हैच होना बाकी है। तो हम लोग इस बालकनी को भी खोल नहीं रहे हैं काफ़ी दिनों से। वी आर लेटिंग द पिजन सेटल डाउन कि वो बच्ची थोड़ी बड़ी हो जाए और वो निकल जाए। हर जगह शिट है, वी नो, सफाई नहीं हो पा रही है, बट जी हाँ, लिविंग है। हम लोग किसी और को कहीं इसको दे नहीं रहे हैं। ये हमारे सामने का बालकनी है, बट यहाँ